हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे सोल्डरिंग आयरन जो मैंने फ्लिपकार्ट से लिया है। ये देखिए, इसके साथ हमें मिलता है एक सोल्डरिंग आयरन पेस्ट, और ये वायर है 5 मीटर लिखा हुआ है, और स्ट्रिप वायर स्टिकर जो फ्री है, अच्छा है, काम आएगा। और स्टैंड दिया हुआ है, इस स्टैंड को इसे मैंने 380 में लिया प्लस 40 रुपीज़ डिलीवरी चार्ज। थोड़ा सा